औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना बलवार की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं। हमारा जो आज का नुस्खा है ये मैरीन हर्बल कफ सिरप के नाम से हमारे मतलब पे चलने वाला एक बेहतरीन और मुजरब नुस्खा है जो खांसी जुकाम नज़ला और दमे के ऊपर काम करता है। ये खराज बलगम करता है, बलगम को छांटता है, सीने से खराज करता है बलगम का। हमारा एक मामूल नुस्खा है, एक मुजरब नुस्खा है, अब तमाम दोस्तों की खिदमत में पेश किया जा रहा है। इसके अज़ाब भी बड़े सिंपल से हैं और इसका रिजल्ट भी मुजरब है। एक मामूल नुस्खा हमारे मतलब का जो आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर किया जा रहा है। बनाएं और फ़ायदा उठाएं, अल्लाह पाक का करम होगा इंशाअल्लाह ताला। जो नज़ला जुकाम और खांसी है इसके ऊपर बेहतरीन और मुजरब है। नुस्खे की तरफ जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें और वीडियो को शेयर कर दें। अपने तमाम दोस्तों को भी मेरे चैनल के ऊपर लाएं ताकि हमारा ये जो सिलसिला है, ये कारवां जो है हमारा मोहब्बतों का, ये बढ़ता रहे। जितना ये ज़्यादा आप दोस्त अहबाब तावन फरमाएंगे हमारी ये कारवां चलता रहेगा और इंशाअल्लाह ताला एक दिन हमारा जो है ये टॉप के ऊपर चैनल आएगा। मकसद हमारा तमाम दोस्तों में आसानियाँ तकसीम करना है अल्लाह पाक के दिए हुए इल्म में से, और ऐसे मुजरब नुस्खे आप तमाम दोस्तों को देना जो आप बनाएं तो आपका वक़्त और पैसा ज़ाया ना हो। यही हमारा मकसद है, खिदमत इंसानियत, और इसके ऊपर हम कोशिश कर रहे हैं पैरा अमल होने की। हम आप हमारा साथ दें तो ये कारवां इंशाल्लाह बढ़ता रहेगा। आते हैं नुस्खे के अज़ा की तरफ। आपको अद्वियात से का वज़न भी बताऊं, अज़ा भी बताऊं और आपको पहचान भी करवाऊं। इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा शामिल हैं उसमें बरगे बिनक्शा है, देख लें। उसके बाद इसमें उनाब है, उसके बाद इसमें सिपस्तान है, लसूड़ियां भी कहते हैं इसको। उसके बाद इसमें बरगे अड़ूसा है। इसके बाद इसमें जूफा है और मुलट्ठी है। ये तमाम जो अद्वियात हैं आपने 50-50 ग्राम लेनी है। हमने क्योंकि अपने मतब के ऊपर बनाना होता है, मतब के ऊपर सिलसिला हमारा जो है उसके हिसाब से हमने बनाना होता है, तो हमारे पास जो अद्वियात होती हैं वो ज़्यादा होती हैं, यानी कि हमारी जो क्वालिटी होती है शरबत की वो ज़्यादा होती है। लेकिन जो वज़न आपको बताया गया है ये 2 बोतलों के लिए है, आप इस हिसाब से बनाएंगे। अगर ज़्यादा बनाना चाहेंगे तो इन अद्वियात का जो वज़न है वो ज़्यादा कर लेंगे। उसके बाद इसमें 7 पुदीना है। बाकी तमाम अद्वियात आपकी जो हैं वो 50-50 ग्राम होनी चाहिए, यानी कि हर दवा का जो वज़न है वो 50 ग्राम होगा। और 7 पुदीना जो है ये आपने लेना है 2 माशे 2 ग्राम। पानी आपका इसमें जो है वो होना चाहिए 4 किलो। लेकिन हमने क्योंकि अर्ज किया है कि ज़्यादा बनाना होता है ना, तो इसलिए हमारे पास जो पानी की मिकदार है वो इस वक्त ज़्यादा है। आप इसमें 4 किलो पानी लेंगे। इन तमाम अद्वियात को जो है वो आप पानी के अंदर डबो देंगे और 8 घंटे के लिए पड़ा रहने देंगे। 8 घंटे के बाद जो जोशांदा है वो आप जो है बनाएंगे इस दवा का। जोशांदे की जो वीडियो है या शरबत की जो वीडियो है वो इंशाल्लाह साथ ही लग जाएगी। ये शरबत नज़ला जुकाम खांसी, खास तौर पर जब सीना बलगम से भर जाए और बलगम का इखराज ना हो रहा हो तो ये शरबत इस्तेमाल करवाया जाता है। खुद घर में बनाएं, बाजारी बहुत से शरबतों से ये आगे की चीज़ है। जहां पर एलोपैथिक अद्वियात काम नहीं करती बलगम के लिए, वहां पर इस नुस्खे का काम शुरू होता है। तो ये नुस्खा जो है आपको बताया है, जो इसकी मिकदार है वो भी आपको बता दी गई है, मिकदार अज्जा की बताई गई है। आप जोशांदा तैयार करेंगे
तो जब पानी आपका 2 किलो रह जाए तो आपने उसमें 1.5 किलो चीनी शामिल करनी है और इसको शरबत के कवाम पर लेके आना है। याद रखें, जब आपका जोशांदा तैयार हो रहा हो और जोशांदा तैयार होने के बाद, जब जोशांदा बनने के बाद आप जब चीनी शामिल करेंगे तो जब एक आध उबाल आ जाए तो आपने इसमें 7 लीमू टाटरी 1 ग्राम फी लीटर पैक के हिसाब से आपने डालनी है। और थोड़ी देर के बाद मैल बननी शुरू हो जाती है शरबत के ऊपर, तो वो आपने मैल लाजमी उतारनी है। अगर नहीं उतारते तो आपका शरबत खराब हो जाएगा। हमारा जो है शरबत मैरीन हर्बल कफ सिरप, इसको हमने रखा था भिगोकर अद्वियात को 8 घंटे के लिए। अब इसके 8 घंटे जो है वो पूरे हो चुके हैं। अब हम इसका जोशांदा बनाएंगे, आग पे रखेंगे इसको और इसका जोशांदा बनाएंगे। जोशांदा बनाने के बाद जो है वो इसका शरबत बनेगा। तो जोशांदा बनाने के लिए अब ये बिल्कुल रेडी हो गया है। तमाम अद्वियात जो हैं पानी के अंदर डिप रही हैं 8 घंटे, और अब जो अपना असर है अद्वियात का वो पानी के अंदर भी आ गया है। मज़ीद जब ये उबाले आएंगे तो तमाम अद्वियात का जो असर है वो पानी के अंदर आ जाएगा, जिसको जोशांदा कहते हैं। जी हमारा जो जोशांदा है जी ये तैयार हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देख लें, पानी की मिकदार इसमें से आधी हो गई है। और बाकी अब हम इस तरीके से इसको छानेंगे। कपड़ा जो है वो बारीक कपड़ा वो लेंगे और इस तमाम जो अद्वियात हैं ये जोशांदा जो है हम इसमें छान लेंगे। ये तरीका होता है इसका जोशांदे का बनाने का और छानने का। इसमें से छान कर बाकी अब अगर अगला जो मरहला है वो अब शरबत बनाने का है। तो जब ये छान लेंगे तो इसमें चीनी जो है, जो मिकदार आपको बताई गई है वो आप चीनी शामिल करेंगे। और जब एक आध उबाल आ जाएगा तो आप इसमें 7 लींबू फी बोतल के हिसाब से 1 ग्राम डालेंगे और शरबत बनाएंगे। जब आपका शरबत तैयार हो जाएगा तो उस वक्त आपने उतारने के बाद नीम गर्म रहने पे 7 लुबान डालने हैं फी बोतल 1 ग्राम के हिसाब से लीटर पैक। तो आपका शरबत खराब नहीं होगा जल्द। यही तरीका है शरबत साजी का, इस तरीके से बनाएं जी। ये जो हमारा जोशांदा है इसको हमने भून लिया है, छान लिया है। ये इसमें से जो अद्वियात हैं वो निचोड़ ली गई हैं। अद्वियात का जो असर है वो इस जोशांदे के अंदर क्योंकि आ जाता है, तो आप इसको आग के ऊपर चढ़ाया हुआ है। जैसे ही इसको उबाल आता है एक आध, तो इसमें हम चीनी शामिल करेंगे। चीनी की मिकदार जो आपको बताई गई है वो आपके लिए है। हमने क्योंकि ज़्यादा शरबत जो तैयार करना होता है तो इसलिए हमें जो है वो चीनी ज़्यादा ज़रूरत होती है, उस हिसाब से हम डालते हैं। और ये देख लें, इस तरीके से आपने इसको छानना है, अच्छी तरह निचोड़ना है और अद्वियात जो है वो सारी निकाल देनी है। जोशांदा जो है वो आपने उबालना है। और जब आपका उबाल आ जाएगा आप इसमें चीनी शामिल करेंगे। चीनी शामिल करने के बाद आपका शरबत तैयार होगा। याद रखिए कि जब आप चीनी शामिल करते हैं और एक आध उबाल आ जाता है तो आपने लाजमी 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 जो है ना वो 7 लींबू डालना है। 7 लींबू डालेंगे तो जितनी मैल वगैरह होगी शरबत की वो ऊपर आना शुरू हो जाएगी और आपका शरबत जो है वो साफ होना शुरू हो जाएगा। वो शरबत आपका खराब नहीं होता। जिसमें शरबत में मैल रह जाती है या कच्चापन रह जाता है वो हमेशा शरबत खराब होता है। तो लाजमी आपने 7 लींबू डालना है और 7 लींबू डालने के बाद जितनी मैल हो वो आपने उतारनी है जी। ये हमारा जो शरबत है मैरीन हर्बल कफ सिरप ये तैयार हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इसकी पैकिंग करेंगे। 120 ml और 800 ml की पैकिंग होगी हमारी। ये शरबत नज़ला ज़ुकाम, खांसी, चेस्ट इन्फेक्शन, गले की इन्फेक्शन, जमी हुई बलगम को खारिज करने के लिए बेहतरीन और मुजरब नुस्खा है हमारा। ये हमारा मामूल मतब नुस्खा है। 2-2 चम्मच बड़ों के हिसाब से है, दिन में 3 से 4 बार।
बलगम के इखराज के लिए नीम गर्म पानी में, और खांसी के लिए, खुशक खांसी के लिए वैसे ही आप इसको ले सकते हैं दिन में 3 से 4 बार, और बच्चों को उम्र के हिसाब से इस्तेमाल करवाना होता है। तो इस शरबत को बनाएं। मौसम भी है, नज़ला जुकाम का चल रहा है इस वक्त, तो इस शरबत की ज़रूरत भी है। इस शरबत को लाजमी बनाकर इस्तेमाल करें और फ़ायदे हासिल करें। तो इंशाअल्लाह ताला हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।